بسم الله الرحمن الرحيم حضرت مہدی کی قیادت میں مسلمان صاحب ایمان اہل عرب یہودیوں اور عیسائیوں کی طاقت سے ٹکرائیں گے تو ان کی مدد کے لیے دو جانب سے اللہ تعالی کچھ بھیجیں گے مدد ایک تو آخری مرحلے میں مدد آئے گی حضرت مسیح عیسیٰ ابن مریم کا نزول جو یہودیوں کی طرف رسول بنا کر بھیجے گئے تھے انہیں یہودیوں نے اپنے خیال میں سولی پر چڑھا دیا لیکن اللہ نے فرمایا وَمَا صَلَبُوهُ وَمَا قَتَلُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ بَلْ رَفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ اللہ تو اپنی طرف اٹھا کر لے گیا اور احادیث صحیحہ جو کہ ہمارے ہاں متواترہ کے درجے میں وہ احادیث جو صحیحین کی ہیں ان سے ثابت ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم دوبارہ زمین پر آئیں گے اور یہودیوں کا سب سے بڑا سرغنہ جو خود مسیح ہونے ہی کا دعویٰ کر رہا ہوگا مسیح الدجال اسے حضرت مسیح قتل کرے گے لیکن ایک دوسری حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ مشرق سے فوجیں آئیں گی حضرت مہدی کی مدد کے لیے یخرجون ناس من المشرق یؤدون للمهدی یعنی سلطانہ مشرق کی طرف سے فوجیں آئیں گی کہ جو مہدی کی حکومت کو مستحکم کرے گی خراسان کا لفظ آتا ہے ایک دوسری حدیث میں خراسان سے سیاہ عالم چلیں گے انہیں کوئی نہیں روک سکے گا یہاں تک کہ وہ یروشلم میں جا کر نصب ہو جائیں گے اور حضور کے زمانے میں اچھی طرح سمجھ لیجئے ہند کسے کہتے تھے حضور کے زمانے میں پاکستان ہند میں شامل نہیں تھا سندھ و ہند سندھ ایک مکمل ملک تھا ہند اس کے بعد شروع ہوتا تھا یہ راجپوتانے کا اور تھر کا ڈیزرٹ جو ہے اس سے آگے جو ہندوستان ہے وہ ہند تھا یہ جو ہمارا پاکستان ہے یہ ہمیشہ ہند میں شامل نہیں رہا حضور کے زمانے میں بالخصوص سندھ و ہند دریائے سندھ چلا رہا ہے یہ ساری ٹریبیوٹریز جو پنجاب کے اندر اس کی ہیں یہ سب ایک علیحدہ ملک ہے جو اس زمانے میں سندھ کہلاتا تھا اور نمبر دو یاد کیجئے اس زمانے میں خراسان ایک علاقہ تھا جس میں موجودہ افغانستان کا ٹو تھرڈ تھوڑا سا حصہ ایران کا اور جہاں تک میں تحقیق کر سکا ہوں آج تک پاکستان کا بھی علاقہ خاص طور پر مالاکن ڈویژن جو اس خراسان میں شامل ہے خراسان سے سیاہ عالم چلیں گے جو جا کر یروشلم میں نصب ہوں گے یہاں بھی ایک نقطہ نوٹ کر لیجئے پہلے بھی یروشلم ہم سے چھینا تھا کس نے چھینا تھا عیسائیوں نے کروسیڈرز واپس کون لیا کس نے لیا عربوں میں دم نہیں تھا عرب عیاشیوں کی وجہ سے کھوکھلے ہو چکے تھے واپس لینے والا صلاح الدین ایوبی کرد خون اب دوبارہ یروشلم لیا جا چکا چھینا کن سے گیا عربوں سے عرب واپس لے سکتے ہیں کوئی اندیشہ اگر ہو سکتا تھا عراق کے بارے میں کہ شاید اس کے ایٹمک دانت نکل آئیں جو سازش کی گئی جس طرح اس احمق اور پاگل صدام حسین کو دام میں پھنسایا گیا صدام سو جال دام کہتے ہیں جال کو سب سو صدام اس میں جو پھنسا ہے تو اگلا پچھلا کھایا پیا سب اگلوا لیا اور ہے ہی کون اس کے پاس ایٹمک ہتھیاروں کا ذخیرہ موجود ہے اور کسی کے وہ ایٹمک دانت بھی نکلنے نہیں دے رہے پاکستان کے اوپر کتنا دباؤ اور ہمیں نہیں پتا کتنا کچھ دباؤ قبول کیا جا چکا یہ تو سبھی مانتے ہیں کیپ کر دیا گیا روک دیا گیا آگے تو نہیں بڑھ رہا یہ تو سبھی مانتے ہیں رول بیک بھی ہو گیا یا نہیں کچھ پتا نہیں
लेकिन किसी सूरत ये नहीं तस्लीम करेंगे, कबूल करेंगे कि किसी मुसलमान मुल्क के पास एटम बम आ जाए। यहूदियों के पास जखीरा मौजूद, सब जानते हैं। बहरहाल ये जान लीजिए, इस इलाके से उम्मीद होती है सिंध और खुरासान। हालात बहुत खराब हैं हमारे और हालात बहुत खराब है अफगानिस्तान के भी, लेकिन हालात के बदलते अल्लाह ताला की मशीयत के तहत देर नहीं लगा करती। सीरत नबी में मुझे नजर आता है सन 10 में, 10 नबवी हिजरत से 3 साल पहले 2.5 साल पहले, कहीं से कोई उम्मीद की किरण नजर नहीं आती थी कि अरब में इस्लामी हुकूमत कायम हो जाएगी। 10 बरस हो चुके मोहम्मद रसूलुल्लाह को दावत देते हुए और अभी तक बमुश्किल 125 आदमी है, अपने बल पर अपने ताकत पर मक्के में रह भी नहीं सकते। कैसे हो जाएगा, कहां से हो जाएगा? मैं आज पूछता हूं, कोई सर बताए, कहीं से कोई उम्मीद की किरण उस वक्त नजर आती है? उस माहौल में ले जाइए, अगले 3 साल में क्या हो गया? पहले साल 6, अगले साल 12, उससे अगले साल 72 और बैते अकबे सानिया हिजरत, और वहां से अब हुजूर की तरफ से इनिशिएट शुरू हो गया, इनिशिएटिव। तो हम नहीं कह सकते, अल्लाह ताला की कुदरत, अल्लाह की मशीयत। ये यकीन है कि दुनिया के खात्मे से पहले निजाम खिलाफत कायम होगा और तमाम दुनिया में होगा। जाहिर है कहीं पहले किसी एक जगह से होगा, जैसे हुजूर के जमाने में हुआ। अगर बैत वक्त पूरी दुनिया में हो सकता तो हुजूर के दस्ते मुबारक से होता। अगर हुजूर के दस्ते मुबारक से भी एक मुल्क में हुआ, जज़ीरा नुमाए अरब में हुआ, फिर हुजूर के उम्मती है ना, अबू बकर है, उमर है, उस्मान है, सहाबा किराम की फौजें निकली हैं, उम्मती है, उम्मतियों के हाथों उसकी तौसी हुई। अब भी यही होगा, किसी एक इलाके में होगा, मेरा गुमान है। मैं ये यकीन से नहीं कह सकता, गुमान भी मेरा उन अहादीस की रोशनी में है जो मैंने आपको बता दी और मौजूद है इस किताबचे के अंदर। अल्लामा इकबाल ने भी इन्हीं के हवाले से कहीं कहा है, मीरे अरब को आई ठंडी हवा जहां से, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है। इस इलाके से कुछ होने वाला है और होगा इंशाल्लाह, मेरी जिंदगी में ना हो, आपकी जिंदगी में ना हो, कोई परवाह नहीं। हजरत हमजा तो शहीद हो गए ग़ज़वे उहुद में, 5 साल के बाद हुजूर मक्के में दाखिल हुए हैं फातेह की हैसियत से। हजरत हमजा की निगाहों ने, इन आंखों ने तो नहीं देखा, आलम अरवाह में अल्लाह ने क्या मुशाहदा कराया होगा उन्हें, वो तो हमें मालूम नहीं। बाद साहबा शहीद कर दिए गए मक्के ही में, बहुत बड़ी कामयाबी। अपनी जान लगा दें, अपने आप को खपा दें, अपने आप को मिटा दें, जिस तरह रोड़ी कूट कर बुनियादों में भर दी जाती है, हमारी हड्डियों का चूरा बनाकर और हमारे खून के अंदर उसे गूंद कर अगर वहां डाल दिया जाए, इससे बड़ी सादत कोई नहीं। उस पर तामीर हो खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा की, हम उसकी बुनियाद के अंदर दफन हो जाए, यही बहुत बड़ी सादत है। लेकिन यह होगा, मैंने अर्ज किया था कि यकीन है मुझे कि होगा, और हर साहिबे ईमान को यकीन होना चाहिए कि होगा। बाकी ये कि ये आसार हैं और अहादीस भी हैं और 400 बरस की तारीख भी बताती है कि यहीं से होगा। 1000 बरस तक सारे मुजद्दिदीन उम्मत आलम अरब में पैदा हुए। 11वीं सदी का मुजद्दिद आजम शेख अहमद सरहंदी कहां दफन है? सरहंद में, हिंदुस्तान में। 12वीं सदी का मुजद्दिद आजम शाह वलीउल्लाह देहलवी कहां दफन है? दिल्ली में। 13वीं सदी का मुजद्दिद आजम सैयद अहमद बरेलवी, उनकी तो कब्र भी मालूम नहीं, लेकिन उनका खून जज्ब हुआ दरियाए कुनहार में और उनके सैकड़ों साथियों की लाशें इस बालाकोट के मकाम पर। 14वीं सदी के मुजद्दिद आजम शेखुल हिंद, लेकिन उनके साथ साथ इतने आज़म रिजाल
अल्लामा इकबाल जैसा मुफक्किर, मौलाना मौदूदी जैसा मुसन्निफ, मौलाना इलियास जैसा मुबल्लिग, कहीं और हमें दिखा दीजिए आप। मैं कल कहीं अर्ज कर रहा था, देखिए पहले जो 1000 बरस तक हर खैर हिंदुस्तान में बाहर से आ रहा था। मोइनुद्दीन अजमेरी बाहर से आ रहे हैं, शेख अली हजवेरी बाहर से आ रहे हैं, सिंध में जितने औलिया दफन हैं सबके सब बाहर से ईरान से चले आ रहे हैं। लेकिन जैसे ही 11वीं सदी शुरू हुई रिवर्स हो गया ऑर्डर। अब सिलसिला मुजद्दिया नक्शबंदिया अब हिंदुस्तान से निकलकर फैल रहा है। पूरा अफगानिस्तान, पूरा तुर्किस्तान, तमाम ये तुर्क रियासतें जो आजाद हुई हैं अभी यूएसएसआर के खात्मे के बाद, यहां तक के साइप्रस, जजीरा कुब्रस, पूरा तुर्की जो अभी है मौजूदा तुर्की, सिलसिला मुजद्दिया नक्शबंदिया कहां से चला? हिंदुस्तान से फैल गया पूरे आलम इस्लाम। मुफक्किर उलमाए दीन और तमाम उलूम दीनी का मुजद्दिद शाह वलीउल्लाह देहलवी, खालिस तरीन जिहाद फी सबीलिल्लाह दौरे साहबा के बाद जमात मुजाहिदीन जामे शहादत नोश किया सैकड़ों हमारे मुजाहिदीन। फिर 14वीं सदी में इकबाल जैसा मुफक्किर, मौदूदी जैसा, दोबारा दोहरा रहा हूं, मुसन्निफ, मौलाना इलियास जैसा मुबल्लिग, मुझे तो कहीं नजर नहीं आता। तमाम मुसलमान ममालिक आजाद हुए, कहीं इस्लाम का नाम नहीं लगा, ना सरकारों ने नारा लगाया, ना कहीं किसी और ने नारा लगाया। अरबों ने भी अरब नेशनलिज्म का नारा लगाया, इस्लाम का नारा नहीं। तहरीक के पाकिस्तान में नारा लगा, पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। सुबह अर्ज कर चुका हूं तहरीक खिलाफत पूरी दुनिया में कहीं नहीं, सिर्फ बर्रे अजीम पाको हिंद में। और कैसी तहरीक खिलाफत के हिंदू शरीक हुए, गांधी शामिल हुआ, पूरे हिंदुस्तान को जिसने गुंजा दिया। यह दूसरी बात है कि जब खुद मुस्तफा कमाल ने खत्म कर दिया तो अब क्या करते? मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त। नोट करने की बात है, कुछ आसार हैं, 400 साल की तारीख है, बता रही है पाकिस्तान का क्याम खुद एक मौजदा। ये सारी चीजें मशीयत एजदी में किसी बड़े खैर का पेश कदमा है, पेश खैमा है।